खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। इसराइल ने ईरान के शहर अस्फ़हान और नतन्स में मुबैना तौर पर फ़ौजी और जौहरी तस्बात को फ़ज़ाई हमलों का निशाना बनाया, जिसके बाद ईरान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल दागे। इसराइल के आयरन डोम दफ़ाई निज़ाम ने ज़्यादातर मिसाइल रोक लिए, लेकिन कुछ मिसाइल तेल अवीव और नेगेलो के इलाकों में गिरे, जिससे दर्जनों अफराद ज़ख्मी हुए। ईरान में 200 से ज़ायद हलाकतों की तस्दीक हो चुकी। आलमी ताकतें बशमूल अमेरिका, रूस और अक़वाम मुत्तहिदा फ़ौरी जंगबंदी की अपील कर रही हैं। रूस ने इसराइल को बुशैर के जौहरी प्लांट्स पर हमले से ख़बरदार किया। सूरत हाल नहायत नाजुक है और दुनिया एक बहुत बड़े मुमकिन तसादम के ख़तरे की तरफ बढ़ रही है।